2025 ZX6 RVs 2024 ZX6R exhaust note checks tongue out. ZX6R है और एक चीज आपको यहाँ दिखा देता हूँ पहले चौक वाला एग्जॉस्ट हटा हुआ है और खाली कैटलिक कन्वर्टर के साथ है और ये इसमें आपका डी कैट सिस्टम लगा हुआ है जो 20 से लगा हुआ है। दोनों का साउंड सुनते हैं, पहले इसका सुनते हैं देन उसके बाद उसका। और आपको कौन सा बाइक का लुक अच्छा ज़्यादा लगा वो भी कमेंट सेक्शन में बताओ। राइड किलो सेफ, घर पे करा इंतजार, ये बम सुधर जाओ नहीं तो गुजर जाओगे।